पिताजी आप जाने की आज्ञा दीजिए। प्रिय पिताराम, तुम जानते हो कि हमारा तुम्हारे ऊपर कितना प्यार था, इसलिए मैं कुछ नहीं कर सकता। अब तुम कीमती आभूषण पहन कर बन जाओ। हाय राम हाय राम। माता जी अब हमें वन जाने की आज्ञा दीजिए। हाय बेटा, हाय बेटा। हाय बेटा। यहाँ कहते हो किंतु राम श्री राष्ट्र में वन में शोभा नहीं देता, हाय इसलिए बेटा राम। इन्हीं रंग के वस्त्र पहनकर वन जाओ। हाय बेटा राम। जो आज्ञा हो माता जी, आप हमें वस्त्र दे दीजिए। हाय बेटा राम। हाय लो बेटा राम। यहाँ वस्त्र धारण कर लो। जो आज्ञा हो माता जी। उतारो राज के कपड़े, वेश मुनियों का उतारो राज के कपड़े, वेश मुनियों का। भस्म सब तन में रमाओ, भस्म सब तन में जो है माता तेरे मन में उधारो राज के कपड़े बनाओ, वेश मुनियों का। पिता तुमसे हुआ हूँ 14 वर्षों को, पिता पिता तुमसे हुआ हूँ 14 वर्ष
14 वर्षों को। पिताजी, आप विलंब ना कीजिए और हमें जल्द ही आज्ञा दीजिए। बेटा, हाँ बेटा, ईश्वर तुम्हारा रक्षक हो। बेटा लक्ष्मण और बेटी सीता, तुम भी मेरे मत से जब तक यहाँ नहीं रहोगे। हाय राम, हाय राम। मंत्री जी, तुम इनके साथ जाओ तथा घुमा फिरा कर वापस ले आना। हाय राम। जो आज्ञा हो महाराज। पिताजी, आप दुखी ना हो। आपकी कृपा से हम शीघ्र ही आपके दर्शन करेंगे। आप हमारे कोई चिंता ना करना। सबको प्रणाम हमारा, सबको प्रणाम हमारा, मन को चले सबको प्रणाम हमारा। सबको प्रणाम हमारा, सबको प्रणाम हमारा, वनवास को चले हैं सबको प्रणाम हमारा। जो कह सुनाया कुछ भी, जो कह सुनाया कुछ भी, उसको करना सबको प्रणाम हमारा। अरे वो नगवा के चाचा, कहिए महाराज। अरे काका, तंबाकू भी लाए हो? महाराज, हम तो सुमिरन भूल गए हैं। अरे काका, तंबाकू नहीं है।
अरे तुमको कुछ मालूम है? दशरथ का पुत्र राम अपने भैया तथा महरुआ के साथ आई करत ताके चरण धोए बिना नाव पर नहीं बैठावत है। भगवान हमारे अहो भाग्य हैं जो आपके दर्शन हुए हैं। भगवान मुझे आश्चर्य हो रहा है, आपने यह भेष क्यों बनाया है? मुनिवर, पिताजी ने 14 वर्ष का इसी भेष में रहने की आज्ञा दी है। भगवान कोई अपराध चाहे हो न हो, पिताजी की आज्ञा का पालन करना हमारा धर्म है।
आज हमारे अहोभाग्य है, आज हमारे जो दर्शन हुए नाथ तुम्हारे। सुनाओ नाथ प्रभु दीन दयाला, चलिए हमारे गाँव कृपाला। सखाया सुजाना, सुना हो सत्य सखाया सुजाना, मोहि दिनि पितु आयुष्माना, मोहि दिनि पितु आयुष्माना। जो आज्ञा देवे मोको, जो आज्ञा देवे मोको, तो सबका था मैं सुनाऊं तो सुनाऊं सत्य सखाया सुजाना, सुनाऊं सत्य सखाया सुजाना, मोहि दिनि पितु आयुष्माना, मोहि दिनि पितु आयुष्माना। महिमा अपरंपार है भाई, महिमा अपरंपार है भाई, दो अक्षर के नाम से जय बोलो सियावर राम की, जय बोलो सियावर राम की। प्रभु तुम धन्य हो, जो इस अवस्था में भी प्रसन्न है। अच्छा प्रभु, मैं यहीं पर भोजन लाता हूँ। प्रिय भक्त केवट, यदि हमको भोजन खाना होता तो हम ग्रह त्याग क्यों करते? हमें तो केवल फल खाने हैं। प्रभु
तो मैं आपके लिए कुछ फल भी लाता हूँ। मंत्री जी, अब आप अयोध्या को लौट जाइए तथा माता पिताजी का धीरज बंधाइए। प्रभु महाराज, दशरथ का मेरे लिए हुक्म था कि आप रामचंद्र जी को 14 वर्ष वन में घुमाकर वापस ले आए। प्यारे सुमंत, आप बच्चों जैसी बातें ना करो। हम बिना 14 वर्ष बिताए अयोध्या नहीं आएंगे।
समय है। ले जा तो अपने रथ को चलने का यही समय है। हे भगवान, कहाँ जाऊं और किधर जाऊं? सुमंत कहना माता के कैसे अब घर में कीजे दीप जले, अब घर में कीजे दीप जले। हम काटे थे तो निकल गए, अब अपना हम काटे थे तो निकल गए, अब अपना राज चलाना। मैं जाने का तो जाता हूँ, पर यह बातें कहूँ नहीं चलते। राज्य के आज्ञा के बिना रघुवर कैसे जाऊं? जाओ प्यारे सुमन, अब अधिक देर न लगाओ। अच्छा भगवान, तो मेरा अंतिम प्रणाम। अरे महेरिया, ये भगवान देवता आवत है, इनको प्रणाम करो। भगवान मेरा प्रणाम। लीजिए भगवान, ग्रहण कीजिए। महाराज,
इसका नाम क्या है? ये कौन सा फल है? छिलक वह बीज, मधुर इसका जल है। हाँ प्यारी, अब हमें इन्हीं फलों से अपना पेट भरना है।